जी हाल दोस्तों, मैं आपका अंश शर्मा आ गया हूँ कराच का नया व्लॉग लेकर। तो गैस आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है आज फिर से जिम से। तो गैस इसने आते ही लगा ली डेड लिफ्ट। तो डेड लिफ्ट लगाने के बाद हम करेंगे बैक। तो गैस अभी ये बैक कर रहा है, पुलअप्स लगा रहा है। मैंने कहा 10-10 के 4 सेट लगाओ, तो इसके बाद आ जाएगी मेरी टर्न, फिर देखते हैं। तो गैस अब आ गया हूँ मैं वापिस घर पे। तो अभी रास्ते में हूँ। आज आप सोच रहे होंगे आज पैदल, तो क्योंकि गैस आज बाइक मेरा बड़ा भाई लेके चले गया था तभी। तो गैस घर आते ही मम्मा ने बना दी थी मूंगी। तो अभी ये मूंगी खाकर देखते हैं कि क्या सीन बनता है। शायद से मैं बाहर जाऊंगा चक्कर शक्कर लगाने स्कूटरी पे। तो गैस अभी आपका भाई आ गया वो बाहर स्कूटी लेके राइड लगाने थोड़ी सी। तो गाइज अभी इसके बाद देखते हैं कि क्या सीन बनता है। अब आपको नेक्स्ट व्लॉग मिलूंगा। धन्यवाद मेरा आज का व्लॉग देखने के लिए।